वेलकम फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज आपको एक यूनिक प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जो कि सभी एलईडी ग्लो कर जाती है। जैसे हम लोग बैटरी पे चलाते हैं, ओके चलती है, जिससे मेंस देते हैं उस पीरियड में पूरा एलईडी ग्लो करके ये इन्वर्टर शट डाउन हो जाता है और बंद हो जाता है। तो इसका प्रॉब्लम क्या हो सकता है, इसका हम लोग फाइंड आउट करेंगे और इसको रिपेयर करके इसको सॉल्व करेंगे, क्या प्रॉब्लम है इसका। तो फिर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ठीक उसका बगल में नोटिफिकेशन का बेल है, उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों, देर न करते आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं ये है 1724 वोल्ट का इन्वर्टर जो कि ये बैटरी पे वर्क सही करती है। जैसे हम लोग मेंस लगाते हैं उस पीरियड में जो कि डिस्प्ले की जो आगे का जो एलईडी बल्ब है सभी जो कि ग्लो हो जाते हैं और ये शट डाउन हो जाता है। तो फ्रेंड, इस सर्किट को हम लोग बाहर निकालेंगे और निकालने के बाद में इसमें जो कि इसकी सभी मोसफेट को चेक करेंगे। मोसफेट भी शॉर्ट हो सकता है और मोसफेट के बाद में इसमें देख सकते हैं जहां जहां पे ये कनेक्शन लगा हुआ है सभी को हम लोग चेक करेंगे। तो मोसफेट यहाँ पे चेक किए हैं तो जो कि ये मोसफेट आपका सही है, देख सकते हैं। अब दोस्तों, ये मेंस लगाने पर अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो ये एसीआर का भी हो सकता है। तो एसीआर को हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे। यहाँ पे जैसा कि एसीआर का जो है कि शॉर्टिंग दिखा रहा है, यानी कि इसके बीच में आपका जो कि शॉर्टिंग नहीं होना चाहिए। जब इसमें चार्जिंग आएगा उस पीरियड में ये आपस में जुड़ते हैं और बैटरी को चार्ज करता है। यानी कि ये अभी आपस में जुड़े हुए हैं, यानी कि इसमें ट्रांसफार्मर भी, छोटा वाला जो डीटी है, ये ट्रांसफार्मर भी खराब हो सकता है और एसीआर भी खराब हो सकता है। तो इसको बाहर निकालेंगे और बाहर निकालने के बाद में इसको हम लोग चेक करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एसीआर दोनों को बाहर निकाल दिया है और निकालने के बाद में इसको चेक करेंगे कौन सा इसमें एसीआर खराब है। तो मीटर को जो कि डायोड के रेंज में रखते हैं और रखने के बाद में हम लोग इसको चेक करते हैं। तो जैसा कि हम दोस्तों देख सकते हैं, चेक किए, यहाँ पे ये शॉर्टिंग दिखा रहा है, यानी कि ये एसीआर खराब है और यहाँ पे दोनों नया एसीआर को हम लोगों को लगाना पड़ेगा। तो नया एसीआर लगाएंगे और ये एसीआर का जो है नंबर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे एसीआर नहीं यूज किया, यहाँ पे जो ट्राई यूज किया हुआ है BT140 यहाँ पे यूज किया गया है। दो BT140 यूज किया गया है, दोनों यहाँ पे BT140 और लगाने के बाद लगाएंगे, देख सकते हैं इसका कुछ ऐसा रिजल्ट है। अब यहाँ पे ये लगाने के बाद बैटरी पे ओके चल रही है। अब हम लोग उसमें मेंस लगाएंगे, जैसे मेंस लगा दिए। अब लगाने के देख सकते हैं यहाँ पे ये वर्किंग 100% कर रही है और यानी कि सक्सेसफुल ये वर्क रहा। यानी कि यहाँ पे दोनों एसीआर शॉर्ट थे और शॉर्ट होने के बाद में जो इसमें सप्लाई जा रहा था जो कि 140 वोल्ट जो चार्जिंग के लिए जाता है, जो कि ये डायरेक्ट इसमें 200 वोल्ट जा रहा था और चार्जिंग एम्पियर अचानक हाई लेने की वजह से ये सभी एलईडी जो है कि जल जाते थे और ये शट डाउन होता था। तो इसे प्रॉब्लम इसी का मिला। दोस्तों, अगर ऐसा प्रॉब्लम आपको देखने को मिले तो सबसे पहले आप जो कि इसमें बीटीए यानी कि एसीआर को आपको चेक करना है। दोनों एसीआर खराब होने पर ये चार्जिंग डायरेक्ट इसमें जो कि ट्रांसफार्मर को हीट करेगा और हीट करते ही जो कि हाई एम्पियर लेने की वजह से सभी एलईडी ग्लो हो जाएंगे और ये शट डाउन हो जाएगा। सभी एलईडी ग्लो हो रहे हैं, ऐसा प्रॉब्लम निकल रहा है। तो आपको एसीआर पहले आप चेक कर लीजिएगा और एसीआर खराब होने से सब प्रॉब्लम देखने को मिलता है और एसीआर लगाने के बाद में ये प्रॉब्लम जो कि सोल्व हो जाएंगे। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। दोस्तों, आज के इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है जब भी मेरा वीडियो देख रहे थे स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा, जो कि आपको अच्छी तरह से समझ में आएगी।